हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं हूँ डॉक्टर राकेश शर्मा, हरियाणा से, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द हेल्दी वर्ल्ड। इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बने रहिए वीडियो में। आज का जो वीडियो है वो स्पेशल है, क्योंकि जो मौसम आजकल थोड़ा ठंड का आ चुका है, गर्मी भी और ठंड भी। तो इस मौसम में जो बच्चे हैं, बच्चों को वायरल फीवर या फिर कॉमन कोल्ड, या कई बच्चों को जिनको निमोनिया बोलते हैं, उनको निमोनिया बिगड़ा हुआ बोलते हैं कई को, तो उनको इन्फेक्शन होने के जल्दी चांस रहते हैं। विशेषकर इन मामलों में कॉमन कोल्ड या ब्रोंकाइटिस या ब्रोंकोनिमोनिया 3 टाइप के होते हैं जो बुखार होते हैं ना। आम भाषा हम ठंड लगना कह देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो ये 3 चरणों में आते हैं। कॉमन कोल्ड, जिसको सर्दी जुकाम बोलते हैं हम लोग। दूसरा नंबर आता है ब्रोंकाइटिस, जिसमें जो चेस्ट इन्फेक्शन होता है उसको बोलते हैं ब्रोंको निमोनिया। जो फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है उसको ब्रोंकोनिमोनिया बोलते हैं। तो सिंपल भाषा में आज जो बच्चों को ठंड लगती है उसकी ही दवाई की बात करेंगे, ज़्यादा नहीं, उसको फिर दूसरी वीडियो में देखते हैं। तो अगर बच्चे को बुखार है, खांसी जुकाम हो रहा है, नाक बह रहा है, ज़्यादा दिक्कत नहीं, बुखार हल्का बुखार है, तो हल्के बुखार में आप सिफेक्जिम जो सिरप आता है, ये 50 mg ये देना आपने 6 महीने से 2 साल के बच्चे तक के। 6 महीने से 2 साल के बच्चे तक वो 1 चम्मच सुबह शाम, यानी 5 ml सुबह शाम। देखो, ये कई कंपनियों का आता है सिफेक्जिम, ओमनिपिल के नाम से भी आता है, जीफी के नाम से भी आता है, कई कंपनियों के नाम से भी आता है। जो मर्जी चाहे आप दे सकते हैं। 50 mg का ये सिर्फ है, 30 ml का, ठीक है। ये 3 दिन चलेगा आपका। नंबर 2 पे है जी कॉमन कोल्ड या चेस्ट कोल्ड भी इसको कह सकते हैं बच्चे को। इसमें जी पैरासीटामोल, सिट्राजिन डाइडोक्लोराइड सस्पेंशन का है, ये सिप्ला कंपनी का है। ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हो। तो मेन तो इसमें कोई स्टेरॉइड है नहीं, तो सिट्राजिन है। और ऐसा को बात नहीं, बेटनिसोल वगैरह या डेक्सोनो वगैरह ना दें बच्चों को। अगर आप सिफेक्जिम ना देना चाहें तो एक बहुत अच्छा एंटीबायोटिक आया है, यह मॉक्सी और पोटेशियम क्लेविनेट, जो एगमेंटिक नाम से भी आता है, इस नाम से भी आता है। जो भी जी चाहे आप दे सकते हैं। इसमें है जी अमोक्सिलिन थायरेट 200 mg, और पोटेशियम क्लेविनेट है 28.5 mg। तो ये भी आप दे सकते हैं। इसकी पैकिंग आती है जी 30 ml की, जो इसकी पैकिंग है। 2.8 ग्राम इसमें मेडिसिन रहती है। तो इसमें निशान बना होता है, ये निशान बना होता है। गर्म पानी करके उसको ठंडा कर लें, क्योंकि ठंडे पानी में बैक्टीरिया होते हैं। बैक्टीरिया मारने के बाद ही पानी इसमें मिलाना चाहिए, वैसे पानी नहीं मिलाना चाहिए। इसमें पानी को खूब उबाल के ठंडा करके ये निशान होता है, इसमें उतना भर लें। और 5 ml इसको सुबह शाम देना है। 1 चम्मच में 5 ml आता है, तो ये सुबह शाम दे सकते हैं। इसके साथ ही एंटी कोल्ड सिरप दे सकते हैं 3 टाइम। ये देना 2 टाइम, और ये देना है 3 टाइम। 1 चम्मच 5 ml 3 टाइम गर्म पानी के साथ। अगर बच्चे को भाप देना चाहें तो भाप भी दे सकते हैं, घर पर ही दे सकते हैं। कारोल प्लस के कैप्सूल ले आएँ बाज़ार से, या विक्स के ऊपर अब छाती पे मल के छाती को सेक दें, या विक्स कारोल प्लस के कैप्सूल जो पानी गैस पे डाल के उबलते पानी में, तो उसकी भाप दें बच्चे को, तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। बाकी आप जो वीडियो देखना चाहें तो कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। भारत माता की जय, जय हिंद। हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं हूँ डॉक्टर राकेश शर्मा, हरियाणा से, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द हेल्दी वर्ल्ड।
इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बने रहिए वीडियो में। आज का जो वीडियो है वो स्पेशल है, क्योंकि जो मौसम आजकल थोड़ा ठंड का आ चुका है, गर्मी भी और ठंड भी। तो इस मौसम में जो बच्चे हैं, बच्चों को वायरल फीवर या फिर कॉमन कोल्ड, या कई बच्चों को जिनको निमोनिया बोलते हैं, उनको निमोनिया बिगड़ा हुआ बोलते हैं कईयों को, तो उनको इन्फेक्शन होने के जल्दी चांस रहते हैं। विशेषकर इन मामलों में कॉमन कोल्ड या ब्रोंकाइटिस या ब्रोंकोनिमोनिया 3 टाइप के होते हैं जो बुखार होते हैं ना। आम भाषा हम ठंड लगना कह देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो ये 3 चरणों में आते हैं। कॉमन कोल्ड, जिसको सर्दी जुकाम बोलते हैं हम लोग। दूसरा नंबर आता है ब्रोंकाइटिस, जिसमें जो चेस्ट इन्फेक्शन होता है उसको बोलते हैं ब्रोंको निमोनिया। जो फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है उसको ब्रोंको निमोनिया बोलते हैं। तो सिंपल भाषा में आज जो बच्चों को ठंड लगती है उसकी ही दवाई की बात करेंगे, ज़्यादा नहीं, उसको फिर दूसरी वीडियो में देखते हैं। तो अगर बच्चे को बुखार है, खांसी जुकाम हो रहा है, नाक बह रहा है, ज़्यादा दिक्कत नहीं, बुखार हल्का बुखार है, तो हल्के बुखार में आप सिफेक्जिम जो सिरप आता है, ये 50 mg, ये देना आपने 6 महीने से 2 साल के बच्चे तक के। 6 महीने से 2 साल के बच्चे तक वो 1 चम्मच सुबह शाम, यानी 5 ml सुबह शाम। ये कई कंपनियों का आता है सिफेक्जिम, ओमनिपिल के नाम से भी आता है, जीफी के नाम से भी आता है, कई कंपनियों के नाम से भी आता है। जो मर्जी चाहे आप दे सकते हैं। 50 mg का ये सिरप है, 30 ml का, ठीक है। ये 3 दिन चलेगा आपका। नंबर 2 पे है जी कॉमन कोल्ड या चेस्ट कोल्ड भी इसको कह सकते हैं बच्चे को। इसमें जी पैरासीटामोल, सिट्राजिन डाइडोक्लोराइड सस्पेंशन का है, ये सिप्ला कंपनी का है, ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हो। तो मेन तो इसमें कोई स्टेरॉइड है नहीं, तो सिट्राजिन है। और ऐसा को बात नहीं, बेटनिसोल वगैरह या डेक्सोना वगैरह ना दें बच्चों को। अगर आप सिफेक्जिम ना देना चाहें तो एक बहुत अच्छा एंटीबायोटिक आया है, यह एमोक्सी और पोटेशियम क्लेविनेट, जो एगमेंटिक नाम से भी आता है, इस नाम से भी आता है। जो भी जी चाहे आप दे सकते हैं। इसमें है जी अमोक्सिलिन थायरेट 200 mg और पोटेशियम क्लेविनेट है 28.5 mg। तो ये भी आप दे सकते हैं। इसकी पैकिंग आती है जी 30 ml की, जो इसकी पैकिंग है। 2.8 ग्राम इसमें मेडिसिन रहती है। तो इसमें निशान बना होता है, ये निशान बना होता है। गर्म पानी करके उसको ठंडा कर लें, क्योंकि ठंडे पानी में बैक्टीरिया होते हैं। बैक्टीरिया मारने के बाद ही पानी इसमें मिलाना चाहिए, वैसे पानी नहीं मिलाना चाहिए। इसमें पानी को खूब उबाल के ठंडा करके ये निशान होता है, इसमें उतना भर लें। और 5 ml इसको सुबह शाम देना है। 1 चम्मच में 5 ml आता है, तो ये सुबह शाम दे सकते हैं। इसके साथ ही एंटी कोल्ड सिरप दे सकते हैं 3 टाइम। ये देना 2 टाइम और ये देना है 3 टाइम। 1 चम्मच 5 ml 3 टाइम गर्म पानी के साथ। अगर बच्चे को भाप देना चाहें तो भाप भी दे सकते हैं, घर पर ही दे सकते हैं। कारोल प्लस के कैप्सूल ले आएँ बाज़ार से, या विक्स के ऊपर अब छाती पे मल के छाती को सेक दें, या विक्स कारोल प्लस के कैप्सूल जो पानी गैस पे डाल के उबलते पानी में, तो उसकी भाप दें बच्चे को, तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। बाकी आप जो वीडियो देखना चाहें तो कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। भारत माता की जय, जय हिंद।